आप सबको खुशामदीद कहता हूं और माजत करता हूं कि आपको बहुत इंतजार करना पड़ा और जरदारी साहब की मसरूफियत थी जिसकी वजह से तकलीफ हो गई, तो उम्मीद है कि आप इस बात को इस पर नाराज नहीं होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि कल हमारी पीपल्स पार्टी और जेयूआई और पीएमएलएन और साथ हमारे जो जुड़े हुए इतिहादी पार्टियां हैं उनके बिहाफ पे हमारी कल मुशावरत हुई और कल हमने फैसला किया कि आज हम इंशाल्लाह वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मोशन असेंबली में जमा कराएंगे। ये हमने बिल्कुल एक सीक्रेट रखा था जिसको सबने पासदारी की और जब आज तमाम पार्टीज ने अपने मेंबरान से सिग्नेचर्स लिए रिक्विजिशन के हवाले से और मोशन के हवाले से, तो जिसको आज हमने जमा करा दिया है। मैं ज्यादा वक्त नहीं दूंगा, फिर अकाबरीन बात करेंगे। इसकी जरूरत क्यों पड़ी, ये है असल बात कि पौने चार साल बाद हम जा रहे हैं इस ऊपर ही, क्यों इसकी जरूरत पड़ी। आपने देखा कि साढ़े तीन पौने चार सालों में इस सिलेक्टेड गवर्नमेंट और वजीर आजम ने जो कुछ इस मुल्क के साथ माशी हवाले से, समाजी हवाले से, माशरती हवाले से जो कुछ कर दिया है, इस तबाही की नजीर पाकिस्तान की 76 साल तारीख में नहीं मिलती। महंगाई तारीख की सबसे ऊंचे दर्जे पे है, बेरोजगारी इस मुल्क के अंदर उसने बसेरे कर रखे हैं और आम आदमी के लिए अपना जिस्म बरकरार रखना महाल हो चुका है। एक गरीब आम घराने के 6 अफराद के लिए आपने अभी बड़े जो लेटेस्ट सर्वे जो देख लिए हैं कि सबसे ज्यादा जो आज परेशानी की बात है वो महंगाई है, फिर बेरोजगारी है और फिर मुल्क के अंदर इस वक्त जो कर्जे लेकर जो मुल्क के 22 करोड़ आवाम को गिरवी रख दिया गया है, बल्कि हमारी नस्लों को भी, और इन खरबों के कर्जों के एवज पूरे मुल्क में एक नई ईंट लगी हुई नजर नहीं आती, चाहे वो सुबह सिंध है, चाहे वो सुबह केपीके है, चाहे वो बलूचिस्तान है, चाहे वो सुबह पंजाब है, और एक ही काम आता है इनको कि जो तख्तियां माजी की हुकूमतों ने सूबे में लगाई या जो इस वक्त हुकूमतें हैं उनके ऊपर तख्तियां नहीं चढ़ाई जा रही, बल्कि उखाड़ कर नई तख्तियां लगाई जा रही हैं। और फिर
خواجہ محاذ میں جو بدترین ان کی ناکامی ہے کہ پاکستان کے وہ دوست جنہوں نے اچھے وقتوں میں اور برے وقتوں میں جنگ اور امن میں پاکستان کا ہمیشہ ساتھ دیا ان کو خامخواہ ناراض کر دیا. اگر میں چین کا نام لیتا ہوں تو جس طرح چین کے حوالے سے سی پیک کو نشانہ بنایا گیا اور سی پیک کے حوالے سے پھر بعض ان کے وزراء نے, خود وزیراعظم جب یہ وزیراعظم نہیں تھے, سب نے مل کر سی پیک میں کیڑے نکالے, حتیٰ کہ بدقسمتی سے کرپشن کی باتیں کی. وہ ملک جب پاکستان کو سی پیک کا تحفہ دے رہا تھا اور پوری قوم خوش تھی, اس وقت کون دوسرا ملک تھا پوری دنیا میں جو پاکستان کی مدد کے لیے تیار تھا؟ اور پھر جنہوں نے بجلی کے منصوبے دیے اور چیزیں, یہ پشاور سے کراچی جو ہماری ریلوے لائن اور بے شمار روڈ ٹرانسپورٹ اور اس طرح بے شمار انفراسٹرکچر کے منصوبے اربوں خربوں کے, ان کے اوپر انہوں نے تنقید کی اور بے جا الزامات لگائے. تو اگر چین جیسا ہمارا جو کہتے ہیں کہ ہمالیہ سے اونچی ہماری دوستی ہے اور سمندر کی گہرائیوں سے وہ گہری ہے اور چینی کی طرح میٹھی ہے یا ہنی کی طرح میٹھی ہے شہد کی طرح, ایسے دوست کو ناراض کرنا یہ کہاں کی میں سمجھتا ہوں کہ خارجہ پالیسی تھی. سعودی عرب ہمارا کتنا بہترین دوست ہے اور اس طرح اور ہمارے اسلامی ممالک میں اور پھر یورپ میں ابھی جو تقریر کی میلسی میں انتہا کر دی, یعنی اپنا بیٹھے بٹھائے ہمارے یورپی یونین اور دوسرے ممالک کو ناراض کر لیا. اور سب کو پتا ہے کہ پاکستان کی جو ٹریڈ ہے وہ یورپین یونین سے اور باقی اپنا نارتھ امریکہ کے ساتھ اربوں ڈالر کی وہ ٹریڈ ہے, اربوں ڈالر کی, اور بیٹھے بٹھائے آپ نے جناب کارتوس چلا دیے. تو اس کو کہتے ہیں کہ ون مین سوئسائڈ بامبر ہے وہ اچھی, یہ جو عمران خان صاحب ہیں, میں آپ کو سچی بات اور پھر جو زبان استعمال کی ہے وہ زید نہیں دیتی کہ اس کا ایک لفظ جہاں پر دہرایا جائے. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ وہ وجوہات ہیں اور یہ اپنا فیصلہ ہم سب نے جو مل کے کیا مشاورت کے ساتھ, کوئی اپنی ذات کے لیے نہیں کیا, زرداری صاحب نے اپنی ذات کے لیے نہیں کیا, مولانا صاحب نے اپنی ذات کے لیے نہیں کیا اور باقی جو ہمارے اکابرین ہیں مینگل صاحب اور دوسرے ہمارے ساتھی, انہوں نے اپنی ذات کے لیے نہیں کیا, پاکستان کے 22 کروڑ عوام کی خواہش جو کہ دن رات آسمان پر دیکھتے ہیں اور اللہ تعالیٰ سے دست بدعا ہے کہ یا اللہ کب اس بدترین نائل اور کرپٹ حکومت سے جان چھوٹے گی. تو آج یہ کہنا کہ جناب یہ فورن کانسپریسی ہے, یعنی باہر کے ممالک کے ساتھ انہوں نے کانسپریسی کی ہے, مجھے بتائیں کہ جو تاریخ کی سب سے زیادہ مہنگائی ہوئی ہے یہ فورن کانسپریسی ہوئی, خارجی سازشی ہوئی, جو اس وقت بے روزگاری ہے پورے ملک میں وہ خارجی سازشی ہوئی, $3 یا $4 جب گیس تھی اسپاٹ مارکیٹ میں آپ نے نہیں خریدی آج $60 میں پہنچ گئی ہے, یہ خارجی یہ تھی ہمارے خلاف سازش یا اپنے بین الاقوامی سازش تھی؟ مجھے آپ بتائیں, ملک کے اندر یہ جو قرضے لے لے کر ملک کی معیشت کا بڑا گھر کر دیا یہ بین الاقوامی سازش ہے؟ آپ قطر کے ساتھ جو ہم نے معاہدہ کیا تھا یہ گیس کا, اس وقت $13 پہ $12 پہ اس وقت انہوں نے جہاز نہیں منگوائے اور پاکستان کے اندر مہنگی ترین بجلی پیدا کی, یہ بین الاقوامی سازش تھی؟ مجھے بتائیں آپ. اور پھر پوری اپوزیشن کو دیوار کے ساتھ چن دیا اور اپنے جو اسکینڈل ہیں, چاہے وہ شوگر اسکینڈل ہے, چاہے وہ ویٹ اسکینڈل ہے, چاہے وہ ایل این جی اسکینڈل ہے جہاں پر اربوں کھربوں کھائے گئے, چاہے وہ یہ آپ کی ادویات کا اسکینڈل ہے, مالم جبا ہے, آپ کا پشاور میٹرو ہے, آپ کی یہ بلین فیڈ اسکیم ہے, آپ نے اپنا خود اپنا ہیلی کاپٹر جو ہے وہ نیب نے اس کے اوپر اپنے انویسٹیگیشن کی, فورن فنڈنگ ہے, یہ کیا بین الاقوامی سازش ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ احمقانہ اور بے بنیاد اور کوئی الزام ہو نہیں سکتا. یہ سب
पाकिस्तानी हैं, इनके रगों में पाकिस्तानी माँ बाप का खून अपना चल रहा है, दौड़ रहा है बिल्कुल, और इस तरह की बात करना ये मैं समझता हूं कि किसी तौर भी मुनासिब अर्ज इनको जेब नहीं देता था। बार कैद मैं ये गुजारिश कर रहा हूं, मैं लंबी बात नहीं करूंगा, खत्म करूंगा, फिर मेरे मेहरबान यहां पर बैठे हैं वो बात करेंगे कि हमने ये फैसला सोच समझ के किया और पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम की ख्वाहिशात और उनकी जो दिली उनकी जो दुआएं थी ये उनकी अक्कासी है कि हमने ये फैसला किया और फिर अल्हम्दुलिल्लाह आज ये मोशन अपने वहां पर स्पीकर के ऑफिस में जमा हो चुकी है, उसकी हमें साइंड रसीद मिल गई है और अल्लाह ताला को मंजूर हुआ तो ये बामी इत्तेहाद और इत्तेफाक और इश्तराक से सिर्फ और सिर्फ कौमी मुफाद के लिए। मैं आपको बिल्कुल खलूस दिल से ये बात अर्ज करना चाहता हूं कि कौमी मुफाद हमारे सामने है और अगर ये बात की जाए कि इन्होंने क्या कुछ नहीं किया ऑपोजिशन के खिलाफ, किन की बेटियों और बहनों को जेलों में डाला, किन के बुजुर्गों को जेलों में डाला और बेजा इल्जाम और ऊपर तले इन्हीं की हुकूमत और नैब कोर्स उनको जनाब का एक होटल दे रही है, मैं कई मिसालें दे सकता हूं। ये किसी तौर पर एहतसाब नहीं, ये बदतरीन इंतकाम है। लेकिन मैं आपको अभी बता देता हूं कि द वर्ड विक्टिमाइजेशन इज नॉट इन आवर डिक्शनरी, कानून की अमलदारी होनी चाहिए और अल्लाह को हम सब ने जवाब देना है। तो ये है वो मुहरकात वजूहात जिसकी बना पर हम सब ने मिलकर बड़ी अलग रेले के साथ कई हफ्ते हमारी मीटिंग्स हुई हैं लाहौर में, इस्लामाबाद में, हर जगह, और उसके बाद हम इस फैसले पर पहुंचे कि अब मजीद तखीर की तो ना आवाम माफ करेंगे हमें ना खुदा हमें माफ करेगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, ये बड़ी मेहरबान। بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم جناب میاں شہباز شریف صاحب نے ہم سب کی ترجمانی کی ہے اور 3.5 سال سے ملک کو हर हवाले से जिस तरह इन्हितात की तरफ धकेला गया है, मैं उनकी गुफ्तगू की ताईद करते हुए ये बात आगे बढ़ाऊंगा कि हमें कोई खुशफहमी नहीं थी, हमें उनके 10-12 सालों से आइडियल गुफ्तगू वो सब किस्म नुमाइशी ही नजर आ रही थी। जब से उन्होंने एनजीओस के जरिए से मगरबी तहजीब को प्रमोट करने की कोशिश की, हमने उसी वक्त कह दिया था कि ये पाकिस्तानी नहीं है, ये किसी बैरूनी एजेंडे का एजेंट है, और हमने इस्तेकामत के साथ अपने मौकफ पर कायम रहते हुए अपने नजरियात और अपने इतकादात और पाकिस्तान की बुनियाद और असास पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया, न वक्त किसी मसले पे, न किसी मुस्तकिल पॉलिसी के उमूर पर। 2018 में जो इलेक्शन हुआ है, हमने इलेक्शन के बाद एक हफ्ते के अंदर अंदर एक मुत्तफका मौकफ उस वक्त तैयार कर लिया था कि इलेक्शन नाजायज हुआ है, अवाम का मैंडेट पर डाका डाला गया है, हम इसके नतायज को तस्लीम नहीं करते। और उसके बाद फिर तहरीक का आगाज हुआ, मुख्तलिफ सियासी जमातें, हर जमात का अपना एक प्लेटफॉर्म, उसके अपने एक सोच, ये जमहूरियत का हुसन है। जमहूरियत दुनिया में किस खतर तफावत चलता रहता है, कुछ तरजीहात में फर्क आ सकता है,
लेकिन बुनियादी मौकफ कि अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया है और हम इस हकूमत को तस्लीम नहीं करते, हमने कोई झोल नहीं दिखाई इस हवाले से। मुल्क के अंदर 14 मिलियन मार्च, उसके बाद आजादी मार्च, आज पीपल्स पार्टी का मार्च, ये उस जद्दोजहद का एक तसलसल है जिसने कौम के अंदर एक बेदारी पैदा की, एक शऊर बेदार किया और इन सेलेक्टेड हुक्मरानों के असल चेहरे को बेनकाब किया है। हम आज सच्चे साबित हुए, हम अपने मौकफ के हवाले से कौम के सामने शर्मिंदा नहीं हैं। हमने जो कहा था एक एक बात हकीकत बनकर हर आम आदमी के सामने मौजूद है इस वक्त, और हर शख्स ये समझ रहा है कि मुल्क इन्हिताद की तरफ गया है। अब दो चीजें, मुल्क के अंदर आपका आवाम है, मुल्क से बाहर एक बैनुल अक़वामी बिरादरी है। अगर आपने मईशत को मजबूत किया तो फिर आवाम आप पे एतमाद करेंगे, लेकिन अगर आपने मुल्क की मईशत को मजबूत किया तो दुनिया के मुफादात आपसे वाबस्ता हो जाएंगे, आलमी बिरादरी आपको अप्रोच करेगी, आपके साथ कारोबार करेगी, आपके साथ मामलात करेंगे। हमने मुल्क में मईशत की रही सही साख भी खत्म कर दी, और जब 2017-18 का बजट पेश हो रहा था तो सालाना जीडीपी का ग्रोथ रेट 5.5% बताया गया, अगले साल का हदफ 6.5% तक पार्लियामेंट में बयान किया गया, लेकिन इस हुकूमत ने आने के बाद हमारे मुल्क के सालाना तरक्की का तखमीना 0 से भी कम ले आए। मुल्क की मईशत कमजोर हो गई, जब मुल्क की मईशत कमजोर हो गई तो फिर आपको कोई मुल्क अपना पैसा देकर जाया करने के लिए तैयार नहीं है। इस हवाले से हम अपने दावे में सच्चे साबित हुए हैं, और आज बिल इत्तेफाक तमाम सियासी जमातों ने, अपोजिशन की जमातों ने कौमी असेंबली के सेक्रेटेरिएट में अदम एतमाद की तहरीक पेश कर दी है, और इंशाल्लाह अब इनके दिन गिने जा चुके हैं, इनकी बिसात अब लिपट चुकी है और अब कोई आइडियल बातें उनके लिए सूदमंद नहीं हो सकती। जो तुमने करना था वो तुमने कर लिया, बड़े बड़े बलंगबान दावे और क्या क्या कुछ आपने कहा कौम से, नई नस्ल से, आपने दुनिया को धोखा दिया, आपने अपने आवाम को धोखा दिया, आपने अपनी नई नस्ल को 1 करोड़ नौकरियों का झांसा दिया, जहां आपने 50 लाख लोगों को पाकिस्तान के मुलाजमतों से बाहर किया, आपने 50 लाख घरों के बनाने की बात की, आपने 50 लाख घर गिरा दिए लोगों के, और पूरे मुल्क के मनाजर देखे। इस हवाले से मैं गुफ्तगू में कोई तकरार नहीं करना चाहूंगा, लेकिन हमें आइडियल बातें न कहा करो। हमने तुम्हारी उस वक्त की गुफ्तगू को भी नुमाइश समझा था, हमने उस वक्त भी एक धोखा समझा था, और आज कौम ने भी, उसके एक एक बच्चे ने ये तस्लीम कर लिया कि इससे बड़ा धोखा पाकिस्तान की तारीख में हमारे साथ नहीं हुआ। तो धोखा अब धोखा ही होता है। अब मकबूल नारों का सहारा मत लो। अमेरिका की मुखालफत में बात हो रही है, यूरोप के हवाले से बातें हो रही हैं, हम जानते हैं बहर रंगे के खाही जामन पोश मन अंदाजे कदत रामे शमास, हम आपको जानते हैं, तुम्हारी असलियत को जानते हैं, तुम्हारी हकीकत को जानते हैं, तुम्हारे जहन के अंदर की खबासतों और गलतों को जानते हैं। आप हमारा मुकाबला कर सकते हैं? आप हमें धमकियां दे रहे हैं? आप हमें दिल से गालियां दे रहे हैं? जाहिर है कि जिस जर्फ में जो चीज होगी उसी की बो आएगी।
उनके जर्फ में यही कुछ है, तो जो कुछ हुआ मर्द बढ़ता गया जो जो दवा का, तो उन्होंने कौम को मुल्क को मरीज बना दिया है। इंशाअल्लाह अजीज जो अपोजिशन इस वक्त आपके सामने है, सियासत चलती रहेगी, इत्तेफाक और इख्तलाफ भी होगा, लेकिन मुल्क के मफाद पर हम मुत्तहिद हैं। चाइना की बात है, पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, वो भी अंगेज रही और सीपैक की तरफ बढ़ रही थी, मुस्लिम लीग की हुकूमत आई, उसने ये नहीं कहा कि पीपल्स पार्टी ने गलत किया, उसने उसको प्रमोट किया, उसको तसलसल दिया और मुल्क में बिजली की पैदावार बढ़ी। आपको चीन जैसे मुल्क ने पूरी दुनिया से तिजारत का शाहराह दिया, एयरपोर्ट्स आपको दे रहा है, हमने इतने बड़े दोस्त को मायूस कर दिया। पड़ोस में हमारा कोई नहीं, दूर में हमारा कोई नहीं, यूरोप में हमारा कोई नहीं रहा। हम लोग अगर बात करेंगे पाकिस्तान की मफाद की करेंगे, हमारी कोई दुनिया के साथ कोई दुश्मनी नहीं, इख्तलाफ राय करते, हमसे बढ़कर इख्तलाफ राय कौन करता। अमेरिका की मुखालफत अगर कभी किसी मौके पे आई है, हमसे कौन आगे बढ़कर वाशगाफ अल्फाज में इख्तलाफ कर चुका है, मगर की पॉलिसी से इख्तलाफ का मरल आया है, लेकिन इख्तलाफ राय सियासी और जमहूरी अंदाज के साथ होता है। हमें बंदूक नहीं उठाई, हमने बंदूक की सियासत को रद्द किया है, हम मुल्क के साथ खड़े हैं, हम आईन के साथ खड़े हैं, हम जमहूरियत के साथ खड़े हैं, पाकिस्तान को मुस्तहकम बनाना चाहते हैं, हमारे किसी इदारों से भी कोई दुश्मनी नहीं, लेकिन उनके फैसलों से उनके रवैयों से इख्तलाफ का जब मौका आया है तो छुपाया नहीं है, फिर बलबला इख्तलाफ राय किया, बसंत एहतराम इख्तलाफ राय किया, अपने मुल्क में रहते हैं, अपने मुल्क में किसी के साथ वो दुश्मनी नहीं हुआ करते, लेकिन मुल्क को आगे ले जाना है। और हमने जो कौम के सामने बात की थी, जो ऑपरेशन किया था इनका, जो इनकी हकीकत बताई थी, आज वो सच साबित हुई है और इंशाअल्लाह अजीज अदम एतमाद की तहरीक पेश हो चुकी है और हम कामयाबी पर यकीन रखते हैं इंशाअल्लाह अजीज तहरीक अदम एतमाद इन ना अहलों और नालायकों के खिलाफ कामयाब होगी और कौम एक दिन अन करीब निजात की खुशखबरी सुनेगी। इनसे हम कौम को निजात दिला कर रहेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे भाइयों, बेटों, बहनों, पहली बात तो मैं दोबारा आपसे माजरत करता हूँ कि मुझे देर हो गई, ट्रैफिक जुलूस में मुझे बिलावल के पास भी हाजिरी लगानी थी, वर्कर बेचारे थर से कराची से पहुँचे हुए हैं, बाबा भट्ट के आइलैंड से पहुँचे हुए हैं, उनके पास हाजिरी लगानी थी, उनका शुक्रिया अदा करना था, उनसे कुछ प्यार करना था। दोस्तों, मैं आपको एक आपकी हकीकत बताता चलूं, जर्नलिज्म डेमोक्रेसी का एक बहुत बड़ा सतून है, हमने हमेशा इसमें बिलीव किया। जब बीवी साहिबा 88 में पावर में आई तब पेपर इंपोर्ट होता था और वो इस्लामाबाद करता था, पेपर इंपोर्ट परमिट देता था, हमने वो उस पर सारे बैंड हटा दिए, इंपोर्ट ऑफ पेपर फ्री कर दिया। वैसे मैं आपसे एक खुश खबरी शेयर करता चलूं कि आज हामिद मीर जो है वो बहाल हो गया है, तो वन हैंड फॉर हामिद मीर कमिंग बैक। हामिद मीर का सवाल हामिद मीर नहीं है, हामिद मीर का सवाल आपकी बरादरी से है कि किसी का कोई भी कितना भी मजबूत हो डेमोक्रेसी में, उसको ये हक नहीं पहुंचता किसी और की जबान बंद करे। मैंने 5 साल प्रेसिडेंसी में बैठ के और सारे जर्नलिस्टों ने मुझसे इख्तलाफ भी किया, मुझ पर तोहमतें भी लगाई, मैंने बर्दाश्त की, ये जमहूरियत है, ये हमारा तरीका है जमहूरियत का।
मैं तो मौलाना साहब से कहता हूँ ये सब मेरे मुझे सवाब देते हैं इसलिए मैं इनको कुछ कहता नहीं। जहाँ तक सवाल रहा, अब ये पोजीशन पहुँच गई कि हम अपोजिशन दोस्तों ने सब ने सोचा कि अब नहीं तो कभी नहीं, ये चलता जा रहा है सिलसिला, इतना ख़राब हो जाएगा कि फिर इसको कोई बना भी नहीं सकेगा, इसलिए हम सब साथ आए। हमने आपस में मशावरत की और इस नतीजे पे पहुंचे कि कोई अकेली पार्टी जो है वो पाकिस्तान को इस मुश्किल से नहीं निकाल सकती, तो हमने सब मिलके साथ काम करना पड़ेगा। हम उन दोस्तों को भी दावत देंगे जो हमसे दूर है, जो हमारे नज़दीक है वो हैं, तो हम सब मिलके इंशाल्लाह पाकिस्तान को, आपको, आपके आने वाली नस्लों को इस मुश्किल से आज़ादी दिलवाएंगे इंशाल्लाह। जिए भुट्टो। एक मिनट, बारी बारी कर लेंगे सब लोग, बारी बारी। खालिद महमूद साहब आप बात करें, अभी आपको दे रही हूँ, दे रही हूँ जी। खालिद महमूद साहब बात करें, एक एक कर सकते, बारी बारी कर लेंगे। जरदारी साहब, मौलाना साहब और शबाज साहब से तीनों से ये सवाल है कि गुज़श्ता दो साल के दौरान ऐसे वाक़यात हुए कि जब भी तहरीके एतमाद खासकर चेयरमैन सेनेट और कुछ बिलों के ऊपर हुई थी उसमें अपोजिशन के अरकान जो है वो गायब हुए थे, क्या इस मरतबा ये गारंटी दी गई है कि अपोजिशन के तमाम अरकान इस तहरीके एतमाद का हिस्सा होंगे और कोई भी रुकन जो है वो इधर उधर नहीं होगा? देखिए मैं गुजारिश करूं जी, ये बातें मेरे ख्याल में कोई ज्यादा हाईलाइट करने की नहीं है, हमें भी इसका एहसास है, अगर नुकसान हुआ है तो फिर हमें ही हुआ है, लेकिन आज इस वक्त जो हम आपके सामने केस पेश कर रहे हैं पूरे एतमाद के साथ इंशाअल्लाह इस पे हमें कामयाबी मिलेगी। सरदारी साहब आपसे सवाल है कि आज जो इस वक्त की सूरत हाल है कि पीपुल्स पार्टी ने खन्नापुर ब्लॉक किया, फैजाबाद ब्लॉक किया, क्या ये धरने में तब्दील हो सकता है, नंबर वन? और नंबर टू ये है कि जो तहरीक अदम एतमाद को नाकाम बनाने के लिए हुकूमतें नॉर्मली हरबे इस्तेमाल करती हैं, उन हरबों से आप कैसे निपटेंगे? 172 अरकान को पूरा करना आपकी जिम्मेदारी है, ऐवान में उनको कैसे लाएंगे? इंशाल्लाह हम उन्हें लाएंगे भी और उनसे 172 से ज्यादा वोट लेंगे। तो क्या वोटों की तादाद बता सकते हैं? एक सवाल करें भाई, एक सवाल। अगर आप इजाजत दें तो इनका जवाब दे दो। समझे? अब ये चाह रहे हैं कि मैं इनको फिगर्स बता दूं, नाम भी बता दूं। काफी दोस्त, सिर्फ हम बेजार नहीं है, जो असेंबली में बैठी हुई पार्टीज हैं इनकी अपनी पार्टी बेजार है, इनके अपने दोस्त बेजार हैं, उन सबको वापस कॉन्स्टिट्यूंसीज में जाना है, वो कॉन्स्टिट्यूंसी में जाएंगे तो क्या जवाब देंगे? थैंक यू। बोलिए बोलिए पूछिए। जरदारी साहब, मेरा रजा कटिंग मेरा नाम है, अब तक टीवी से मैं हूँ। आप 89 में जब तहरीक अदम एतमाद आई, फोन वाले भी आपके साथ नहीं थे और उसको आपने नाकाम बनाया, तो इस बार फोन वाले भी आपके साथ नहीं है, तो फिर किस तरह इसको कामयाब बनाया गया? आसिफ को दे दें इसके बाद। जिस तरह उस वक्त कामयाब किया था जब गुलाम हुसैन खान मेरे खिलाफ था, उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट मेरे खिलाफ थी, उसके बावजूद हमने उनका कामयाब नहीं होने दिया। और वो दूसरी बात है कि गुलाम हुसैन खान साहब ने हमारी असेंबली डिसॉल्व कर दी, मगर अब इस प्रेसिडेंट के पास मैंने वो पावर ही नहीं छोड़ा कि कोई ये डिसॉल्व कर सके।
शाकिर सोलंकी, शाकिर सोलंकी, आसिफ रशीद चौधरी सर, माशाल्लाह यहाँ पाकिस्तान की पूरी सियासी लीग बैठी है, लेकिन मैं सवाल करूंगा मौलाना फजल रहमान साहब से। मौलाना साहब, ये जो तब्दीली वाला एक्सपेरिमेंट था जिसकी सजा पूरी कौम ने भुगती, ये किसी एक फर्द वाहिद का एक्सपेरिमेंट नहीं था, इसके पीछे पूरा एक माइंड सेट था। अब जब पूरी कौम उस माइंड सेट को पहचान चुकी है, तो क्या इस तब्दीली की जिम्मेदारी एक फर्द पर डालकर उस माइंड सेट को NRO तो नहीं दिया जा रहा, और क्या उस माइंड सेट से ये अश्योरेंस ली गई है कि जब कभी हालात ट्रैक पे वापस आएंगे तो कोई नया एक्सपेरिमेंट नहीं किया जाएगा? देखिए, हम लोग ये सब एक पॉलिटिकल फोर्स है, और हम सब जहां सियासी लोग हैं जमहूरी कुव्वत है। याद रखें, जमहूरी रवैये न इंतकाम के हवाले से मुरतब होती हैं, न इनकलाब के हवाले से मुरतब होती हैं, तदरीजी इस्लाहात की बुनियाद पर हमें आगे जाना होता है। आपने जिन अतराफ की तरफ इशारा किया है, ये सब हमारे मसाइल हैं, लेकिन उन मसाइल को एक हम कौमी इत्तेफाक राय के साथ, एक जमहूरी रवैयों के साथ, इस तदरीजी इस्लाहात के जरिए से मुस्तहकम जमहूरियत तक पहुंचाना चाहेंगे। किसी के साथ कोई दुश्मनी का रवैया इख्तियार करना, इंतकाम का रवैया इख्तियार करना, आपने गलती की है अब आप गर्दन जदनी है और इसके अलावा कोई और रास्ता नहीं है। हम इस मुल्क में अपने इदारों की इस्लाहात की भी सोच रखते हैं, और आईन के अंदर तमाम इदारों के दायरा कार मुतायन है, हम उसकी तरफ आगे बढ़ना चाहेंगे ताकि मुल्क के अंदर कभी इस किस्म की शिकायतें या सवाल पैदा ही ना हो। अच्छा साहब, शाकिर सोलंकी न्यूज़ वन से हूँ मैं, मौलाना से और जरदारी साहब से छोटे छोटे सवाल हैं। एक तो मौलाना साहब, आपका 23 मार्च का, अब क्योंकि तरीकत में बात जमा हो चुकी है, तो अब 23 मार्च का लॉन्ग मार्च होगा या नहीं, एक आप ये बता फरमाए। दूसरा जरदारी साहब से सवाल है कि BAP के साथ आपके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, कोई मेल मुलाकातें अपोजिशन की उनके साथ नहीं हुई, तो क्या ये दुरुस्त है कि BAP आपके साथ बोबड़ा है? इसके बारे में तो मेरे ख्याल में दोनों के बाद में अगर शाहबाज शरीफ साहब जवाब दें तो बेहतर होगा। शाहबाज साहब, आप जरा अवेयर हैं। देखिए, जो BAP की आपने बात की है, वो उनके वक्त मुझसे भी मुलाकात हुई है, लेकिन जरदारी साहब से भी होगी, मौलाना साहब से भी होगी। तो हमारा तो ये हक है, फर्ज है, जिम्मेदारी कि हम सबसे रब्ता कायम करें और सबको कायल करें, हत्ता के PTI में जिनके जमीर जाग चुके हैं उनको भी हम गुजारिश करेंगे आए आगे बढ़ें, और ये जो तब्दीली के नाम पर जो बर्बादी हुई है इस सफर को खत्म करके आगे बढ़ें। तो ये तो हमारा हक है, हर लिहाज से हमारा रब्ता BAP से भी है, हमारी MQM से मुलाकातें हुई हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, और ये पॉलिटिकल प्रोसेस है, सियासी एक ये निजाम है, उसके तहत हम कोशिश कर रहे हैं, और इंशाल्लाह अल्लाह ताला चाह तो अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाएंगे। सर यासिर मलिक, एक मिनट जी। ऐसे सर यासिर मलिक दुनिया TV से, ये बताइएगा तीनों कायदीन से मेरा सवाल है कि अगर तहरीक एतमाद कामयाब हो जाती है तो क्या उसके बाद फौरी तौर पर इलेक्शन करवाए जाएंगे, या कोई अगर इंटरिम सेटअप आता है तो उसमें वजीर आजम के उम्मीदवार कौन होंगे? मेरे ख्याल में आप ऐड करना चाहते हैं? बिस्मिल्लाह जी, कर लेना। आवाज आ रही है, इलेक्शन होगा या अपना वजीर आजम लाएंगे क्या होगा? तो अगर तहरीक एतमाद कामयाब होती है, जिस मुआशी सूरत हाल की तरफ आप लोग इशारा कर रहे हैं वो खराब हो चुकी है, उसको सहारा देने के लिए आपके पास क्या ऐसा जामे प्रोग्राम है कि पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल बेहतर हो जाए? एक बात हम आपसे वाजे तौर पर कह देना चाहते हैं कि जिस तरह आज हम अजम एतमाद की मंजिल पर बाहमी मुशावरत और बाहमी एतमाद के साथ पहुंचे हैं, जो सवालात आप उठा रहे हैं इसी तरह ये जरा खुफिया दस्तावेज ही समझ लें इन चीजों को, कि कोई ऐसी बात कि अहदाफ तक पहुंचने से पहले पहले हम
पब्लिक की मिल्कियत करार देकर उस पर मुबाहसे शुरू कर दें और वो उसको डैमेज करे उस सफर को, तो इंशाल्लाह आप मुतमैन रहें कि वो इश्यूज जो अदम अहतमाद के बाद आने वाले हैं शायद वो तय भी हो चुके हों, और अगर नहीं तो तय हो जाएंगे, करीब भी हूँ वहाँ अहतमाद से इंशाल्लाह फारिग होगा। एजाज सैयद साहब, मेरा नाम एजाज सैयद है। जरदारी साहब आपसे, मौलाना साहब से और शहबाज साहब से, तीनों से मेरा एक सवाल है। जरदारी साहब, जब आप बिलावल कराची से चले थे मार्च लेकर, तो ये प्लानिंग उसी वक्त हो गई थी कि मार्च की कल्मिनेशन आज इस दिन होगी जिस दिन तहरीके अदम एतमाद फाइल होने जा रही है तमाम मुअज्जज अपोजिशन के साथ? एक तो ये बताइए, मौलाना साहब से मैं पूछूंगा, मौलाना साहब आप भी एक धरना लेके आए थे, आपने भी यहाँ पर बड़ा भरपूर धरना दिया था और फिर आपको जाना पड़ा था, लेकिन कौन को आज तक आपने एतमाद में नहीं लिया? वो किन कुवतों ने आपसे क्या वादा किया था कि जिसकी वजह से आप वापस चले गए? शहबाज साहब से क्विक एंड शॉर्ट सवाल। शहबाज साहब, ये हमने देखा कि अपोजिशन, जब से आप लीडर ऑफ द अपोजिशन आप एक्टिव हुए हैं तो अपोजिशन में एक इतिहाद भी हमने देखा कि आप सारे लोग सीनियर लोग हैं, इतिहाद भी आया है। आप क्या समझते हैं कि जब नो कॉन्फिडेंस अगर कामयाब हो जाती है तो प्राइम मिनिस्टरशिप का जो हक है वो मुस्लिम लीग नून का है, पीपुल्स पार्टी का है या किसी और जमात का? थैंक यू। बेटा, जहाँ तक सवाल है कि हमने ये सब प्लान किया था कि 23 मार्च को होगा, जब कुदरत अच्छा चाहती है ना तो फिर अच्छा होता रहता है, ये कुदरत का कमाल है। हमने कोई प्लान नहीं किया था कि 23 तक पहुँचेंगे, हमने बिस्मिल्लाह की, अल्लाह ने हमारी सुनी और हमारे हम दोस्त आपस में कर रहे थे, मुबाशरे हो रहे थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम पहले ही इस पॉइंट पे पहुंच चुके थे कि नो कॉन्फिडेंस करना है। आज का दिन हमने मुअज्जब समझा। आप जो बात कर रहे थे, तो हमने अपने अहदाफ हासिल कर लिए थे, हमने आपने देखा कोई तशद्दुद नहीं किया। क्या कहा जा रहा था, मौलवी साहबान आ रहे हैं, तशद्दुद वाले आ रहे हैं, मदरसों वाले आ रहे हैं, और पता नहीं क्या 18-15 लाख लोग जो हैं ये सारे मदरसों के तालिबे इल्म होते हैं। हमने ये साबित किया। और जब आप चीज को उठाते हैं, बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जिसमें आप एक रायामा को तैयार कर रहे होते हैं। आज जहां हम पहुंचे हैं उसमें उस जद्दोजहद और उस मौके पर यहाँ इस्लामाबाद में हमारी मौजूदगी ने संगमीर का किरदार अदा किया है और वो तारीख का हिस्सा रहेगा इंशाल्लाह। नसीम सिद्दीकी, अब तक न्यूज से सर, मेरा ये सवाल है कि जब जी, एक सेकंड जी, आपका जवाब देखिए, ये तो मैं कह दिया, ये इज्तमाही फैसला ये होगा ये तमाम ऑपोजिशन पार्टीज का, और इसमें यकीनन हर पार्टी को पूरा हक है अपनी राय देने का, बात करने का। इसी तरीके से जो मेरी पार्टी है वो अपनी राय पेश करेगी, मेरे जो कायद हैं मियां नवाज शरीफ राय पे करेंगे, तो एक मुशावरत से एक मुतफक्का फैसला इंशाल्लाह होगा। आप तो सियासतदान माशाल्लाह, हमने पार्लियामेंट के अंदर जब 18वीं तरमीम का मसला आया, कुछ खारजा पॉलिसी के हवाले से हम सब बैठे, बड़ी बालिग नजरी के का मुजाहरा सब ने किया और माशाल्लाह हम मुख्तलिफ मराहिल से कामयाबी से गुजरे हैं। अब भी हम माशाल्लाह सियासत के सारे बालिग लोग बैठे हुए हैं, नाबालिग एक ही है जिसको हम बाहर कर रहे हैं। नसीम सिद्दीकी, अब तक न्यूज़ करने देना, बात बारी बारी कर लीजिए, बारी बारी। नसीम सिद्दीकी, अब तक न्यूज़ सर, मेरा ये सवाल है कि जब सेनेट चेयरमैन के खिलाफ आप लोग लेके आ रहे थे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस और आपके पास लोग भी पूरे थे, अपोजिशन स्ट्रॉन्ग थी, वहां पे आपको शिकस्त हुई, अभी क्या समझते हैं कि आपके पास नंबर पूरे हैं और कामयाबी मिलेगी? अगर कामयाबी नहीं मिली तो उसके बाद जो है वो अपोजिशन का नेक्स्ट स्टेप क्या होगा? और मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ साहब से सवाल है कि क्या वोट को इज्जत दे दी गई है? वोट को भी इज्जत दी जा रही है और काम को भी इज्जत दी जा रही है, फिक्र न कीजिए इंशाल्लाह। नहीं, बिल्कुल सर, नवीन अकबर आई न्यूज से।
सर माइक इधर है। जरदारी साहब, पहला सवाल आपसे कि आपको किंग मेकर कहा गया इस सारी सूरत हाल में, सबसे पहले आप थे जो बात कर रहे थे कि पार्लियामेंट के अंदर से आना चाहिए तब्दीली, और पार्लियामेंट के अंदर से ही तब्दीली आ रही है, इस लिहाज से आपका मौकफ दुरुस्त साबित हुआ। आप इस बारे में क्या कहेंगे, शहबाज साहब पंजाब में बहुत बड़ी रिफ्ट आ गई है गवर्नमेंट जमात में, क्योंकि आपकी जमात सबसे बड़ी है तादाद के लिहाज से, और सबको बताया आजाद अराकीन को शामिल करके तो हुकूमती जमात को बड़ा किया गया था, तो अब आप लोग पंजाब में क्या तैयारी है, क्योंकि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, पंजाब बहुत मैटर करता है। और मौलाना फजल रहमान सर से मेरा सवाल है कि सर आप तीन दिन पहले जब आपसे मुलाकात हुई तो आपने 48 घंटे का कहा तो लोग उसको मजाक समझ रहे थे, लेकिन आज आपने साबित कर दिया कि आप लोगों ने जो तैयारी की थी और जिस तरह से आपने रात की मीटिंग को खुफिया रखा मीडिया से भी, तो सर आइंदा भी ये मामला इसी तरह से खुफिया रहेंगे? तीनों से सवाल है। मैंने तो आपको अपनी बात का जवाब दे दिया है, लेकिन एक बात मैं आपसे आपके सवाल का जवाब देते हुए करना चाहता हूँ कि जब हमने पीडीएम बनाया उसका 25 नुकाती एक एलामिया जारी हुआ, उसमें अदम एतमाद का ऑप्शन भी था और इस्तीफों का ऑप्शन भी था, यानी दोनों ऑप्शन मौजूद थे, और कुछ चीजें होती हैं टाइमिंग के हवाले से, ये तो मीडिया की दुनिया है, एक प्यारी के अंदर एक इतना बड़ा तूफान और इशू बना देते हैं। हमने कभी इस मसले पर ना आपस में कोई ऐसी बहस की है, ना इस हद तक हम कोई गए हैं, खुदा ना खास्ता सोच की बात होती है, बहस मुबहस की गुंजाइश रहती है, ऑप्शन दोनों हमारे उस एलामिया के अंदर मौजूद हैं, और हम अब भी जो कुछ कर रहे हैं उस एलामिया के अंदर ही कर रहे हैं। ऐसे नहीं हो सकता, ऐसे नहीं हो सकता। हाँ जी, से मेरा सवाल है, नाजिबुर्रहमानी नाम है, मैं डॉन न्यूज से हूँ। यहाँ पर जैसे बार बार सेनेट का जिक्र हुआ तो सेनेट में आपके पास 15 अरकान ज्यादा थे, लेकिन जब नतीजा आया तो वो कुछ और था, तो इस वक्त ये एक तासर और सवाल उठ रहा है कि अचानक ऐसा क्या हुआ कि अपोजिशन इतनी मुतहरक नजर आ रही है और उनकी बॉडी लैंग्वेज और बड़ा पुरमाद नजर आ रहे हैं, एक तो ये सवाल है सर। दूसरा सवाल ये, अपोजिशन की मौजूदा जो सूरत हाल है इसमें आप क्या समझते हैं कि आगे सेटअप क्या बनेगा और कौन वो मजीद लंबा तो नहीं होगा? ये तो जवाब हो चुका है इसके, जवाब सब ने पूछ लिए हैं, उसके जवाब आ गया है। खान साहब ने कहा है कि अगर तहरीक नाकाम होती है तो आपको छोड़ेंगे नहीं, तो क्या क्या फिटिंग कर रहे हैं? आपको पता है कि ये हाथ मेरे आजमाए हुए शहबाज साहब पंजाब में तहरीके अदम एतमाद की तैयारी हो रही है, दो उम्मीदवार सामने आए अभी, कैमरामैन न्यूट्रल हो गया, मुझे नहीं थी, मैंने यही पूछना था सर। वैसे आप बता रहे हैं कि नहीं, ऐसे इंसानियत चैनल की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली तमाम तर नोटिफिकेशन से बाखबर रह सकें।